दोस्तों ये दोनों लड़के जा रहे होते हैं, वहीं पास में एक लड़की खड़ी हुई पढ़ रही होती है। फिर ये लड़के उसका बाल खींच के वहां चले जाते हैं, जिसके बाद ये सोचते हैं कि छोटे बच्चे ने मेरे बाल खींचे हैं। जाके छोटे बच्चे में लात मार दी थी। जैसे ही छोटा बच्चा पीछे मुड़ के देखता था, उसे लगता है इस लड़की को मुझसे प्यार हो गया और उस लड़की को भी इससे प्यार हो जाता है। दोस्तों इस वीडियो से अच्छा जानकर आप भी चौंक जाएंगे। चलिए वीडियो को अंत तक जरूर देखें। वीडियो आगे देखने से पहले आप भी सच्चे हिंदुस्तान वीडियो को लाइक कर दें और चैनल को सब्सक्राइब जरूर कर लें। नेक्स्ट डे जैसे ही अपनी क्लास में पहुंचते तो इनका टीचर इन्हें बोर्ड पर पढ़ा हो रहा था, तभी ये लड़की छोटे बच्चे में धक्का मार देती है। इसका टीचर इसे बोर्ड पर बुला के क्वेश्चन सॉल्व करने के लिए बोलता है। छोटे बच्चे क्वेश्चन नहीं आता, गाइस हमें कमेंट करके बताओ कि छोटे बच्चे के साथ ठीक करा है नहीं।